Shmeega, welcomes you all in another video, and in which we are going to read about another part of chapter 5, that is Kingdoms, Kings and Early Republic. Before that, before starting my part 5, I would like to revise a small portion of part 4, in which we have studied a detailed, you can say a detailed paragraph and few interesting things about Magad. मगध का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा एंड इट वाज अ पॉपुलर पॉपुलर महाजनपद सभी ने सुना होगा एंड आई होप आप यू हैव ऑलरेडी सीन लोकेशन ऑफ द मगध इन आर इंडियन इंडियन मैप. लेट्स गो विद दिस. बिफोर स्टार्टिंग माय वीडियो आई वुड लाइक टू आस्क यू ऑल प्लीज लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ई स्टडी फार्म विद योर फ्रेंड्स एंड हेल्प अस टू ग्रो. Let's start. 2000 years ago, Magadha became the most important Mahajanpat. We already know that. And there were two mostly known rivers that were flown through Magadha, that is Ganga and Son. Ganga and Son, jo nadi thi, wo Magadha se hoke guzarti thi. बहुत सारे पार्ट्स फॉरेस्टेड थे, बहुत ही ज़्यादा जंगल था जिसमें बहुत ही सारे एलिफेंट्स पाए जाते थे एंड उसको राजा कैप्चर करके अपनी आर्मी में रखते थे, कैप्चर करते थे, ट्रेन करते थे, अपनी आर्मी में रखते थे. मेनी ऑफ द पार्ट्स ऑफ द मगध वॉज कवर्ड बाय फॉरेस्टेड एंड वेयर सो मेनी एलिफेंट्स वर फाउंड एंड इन द मगध रूलर्स यूज टू कैप्चर द एलिफेंट्स एंड train them for their armies. Now there are three rulers that were popular during the Magad period, that is Bimbisara, Ajatasattu and Mahapadmanabhananda. Teen rulers se bahut famous the Magad ke time pe, jinka naam tha Bimbisara, Ajatasattu, Mahapadmanabhananda. Fine. Rajgira, जिसको आज राजगीर बोला जाता है, वो बिहार में है. विच वॉज द फर्स्ट कैपिटल ऑफ मगध. आफ्टर दैट, आफ्टर सम टाइम पाटलिपुत्र बिकम द कैपिटल ऑफ मगध. तो दीज टू थिंग्स कीप इट इन योर माइंड. व्हाट वाज द फर्स्ट कैपिटल ऑफ मगध एंड व्हाट वाज द लेटर वर्ड्स, मतलब थोड़े टाइम बाद न्यू कैपिटल कौन सी बनी थी. नाउ आफ्टर दैट देयर वाज अ स्टोरी. अलेक्जेंडर था 2300 ईयर्स अगो, who was from Macedonia, Europe, and he wanted to become a world conqueror. Alexander tha Macedonia, Europe se, jo ki pure vishv ko apne raj apna banana chahta tha. East, he already conquered Egypt, few parts of Egypt and West Asia, and after that he moved to the Indian subcontinent, where he and his army reaches up to the banks of river, and after that his soldiers refused to go further because they were scared of rulers of India and vast armies of the rulers of India. So their lecture was up to here, and now let's begin with our another part, that is part 5, in which we are going to read a closer look about Vajji. Again, you can easily see Vajji's location in my previous videos of this chapter only. Or otherwise, if you can't see my video, you can simply find out Vajji in the Google map. Now, while Magadha became a powerful kingdom, Vajji, with its capital at Vaishali, Bihar, was under a different form of government known as Jana or Sangha. When the Magadha was becoming a very powerful kingdom at the same time, means bol sakte hain ki these two were on the same horizontal kind of a surface, and on one area there was Magadha that was flourishing, and after that one time there is a Vajji. Matlab in one side there is Magadha and another side there is a Magadha. Vajji, and Magadha was flourishing as well as Vajji was having, at the same time Vajji was having different form of government, and those form of government called as Jana or Sangha. Magadha jab powerful kingdom ban raha tha us time pe, Vajji jiski capital Vaishali thi, usme different kind of government ban rahi thi, that is us government ko bola jata hai Ganas and Sanghas. In a Gana or Sangha, there were not one, but many rulers. Ab kya hota tha? At that time, in the Vajji, they were not having single ruler, they were having so many rulers.
इवन वेन थाउजेंड्स ऑफ मैन रूल टूगेदर ईच वन ऑफ नोन एज राजस. अगर बहुत पूरे फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे लोग हैं, सारे लोग हैं, जैसे ये दिस इज अ फॉर एग्जाम्पल एरिया. यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे 100 पीपल है, तो दीज ऑल 100 पीपल आर रूलर्स. मतलब यू कैन से कि जो मीन्स एक इंडिविजुअल है दैट इज अ रूलर ऑफ हिमसेल्फ, वो रूलर है. तो ऐसा था वहां पे, ठीक है. ईच वन ऑफ नोन एज राजाज, हर किसी को राजा बोला जाता था. दीज राजाज वर परफॉर्म रिचुअल्स टूगेदर, दे ऑल्सो मेट इन असेंबलीज. रिचुअल्स एक साथ परफॉर्म करते थे, यूजुअली मेट इन असेंबलीज में मिलते थे, जहाँ पे ये डिसाइड करते थे कि क्या करना है, कैसे करना है, डिस्कशंस के थ्रू एंड डिबेट के थ्रू. अब नाउ हेयर दे आर एक्सप्लेनिंग वन एग्जाम्पल एंड लेट्स गो विद द एग्जाम्पल. इफ दे वर अटैक बाई एनिमी, फॉर एग्जाम्पल देर इज अ ग्रुप जना गना दैट इज अब अटैक बाय अ एनिमी, एनिमी ने इसको अटैक किया, ठीक है, अटैक किया. अब वॉट दे विल डू, दे विल कम टूगेदर एंड अगेन दे विल डिस्कस अबाउट द एनिमी, एनिमी के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है. उसके बाद दे विल फाइंड आउट द सोल्यूशन, सोल्यूशन भी निकालेंगे. हाउ एवर नाउ अगेन केस वॉज, हाउ एवर वुमेन एंड दासाज एंड कामकाराज कुड नॉट पार्टिसिपेट इन दिस. अब कुछ लोगों को अलग रखा गया था, यू कैन से जो अगेन जिसको ऋग्वेद जिसको वर्ण सिस्टम में भी सबसे अलग रखा गया था, दैट इज वुमेन, ठीक है. दासास एंड कामकारास, कामकारास आर दोज पर्सन दोज पीपल हु आर लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबरर्स, ऐसे लेबर जिनके पास लैंड नहीं है, जिनको दूसरों के खेतों में जाके काम करना पड़ता है, उनको कामकारास बोलते थे. फाइंड बोथ द बुद्धास एंड महावीरास, महावीरास अबाउट होम यू विल रीड इन चैप्टर 6 बिलोंग्स टू. अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वज्जी एक ऐसी जगह है जहाँ जहाँ से दो मोस्ट इंपॉर्टेंट पीपल निकले हैं, आए हैं, जिनको एक तो जिनको आप जानते हैं बुद्धा के नाम से और एक महावीरा के नाम से आप जानते हैं. दे यूजली बिलोंग टू अ कम्युनिटी और दे यूजली बिलोंग टू अ प्लेस वेयर बोलते हैं जो गनाज और संघाज में से निकल के आए हैं. दैट इज द रीजन, और इसी के कारण जो बुद्धिस्ट बुक्स हैं उसमें आपको संघास के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ने को मिलेगी. अब लेट्स सी गनाज एंड संघास क्या होते हैं. इज यूज फॉर अ ग्रुप दैट हैज मेनी मेम्बर्स, एक ऐसा ग्रुप है जिसमें बहुत सारे मेम्बर्स है. फॉर एग्जाम्पल गना, ठीक है, दिस इज गना, बहुत सारे दीज आर दी मेम्बर्स, तो दिस इज अ गना. संघा, संघा, तो संघा, तो दिस इज stands for a organization, ठीक है. Organization means obviously इसमें बहुत सारे लोग काम करते हैं, ठीक है. चलो now let's come to the another page. दिस इज एन अकाउंट ऑफ वज्जीज फ्रॉम दिग्घा निकाया, अ फेमस बुद्धिस्ट बुक. अब यहाँ पे याद रखना है कि एक कुछ चीज दी हुई है जो कि कौन सी बुक से आई है, दिघा निक्या, द दिघा निक्या. वॉट इज अ दिघा निक्या, दिघा निक्या इज अ फेमस बुद्धिस्ट बुक, ठीक है. उसके अंदर देयर आर सम स्पीचेस ऑफ बुद्धा इज प्रेजेंट देयर विच वॉज रिटन ड्यूरिंग द बुद्धिस्ट पीरियड दैट इज 2300 ईयर्स अगो. अजतसत्तु एंड द वज्जीज, अब अजतसत्तु और वज्जीज का क्या था. अब हमें पता चला है कि पता है ऑलरेडी कि अजतसत्तु कौन था, अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि अजतसत्तु कौन था, क्या था. अजतसत्तु वॉज अ फेमस रूलर ऑफ क्या, मगध. ऑब्वियसली देर वर थ्री मेन पॉपुलर रूलर्स ड्यूरिंग द मगध पीरियड. फर्स्ट वॉज बिंबिसारा, थर्ड वॉज अजतसत्तु एंड थर्ड वॉज नंदा.
महावीर नंदा। अजातशत्रु वांटेड टू, अब अजातशत्रु मगध, ऑब्वियसली मगध से था, तो एट दैट टाइम ही वांटेड टू अटैक द वजीज, वो उन पे अटैक करना चाहता। तो उसने बहुत सारे, उसने क्या किया, अपने मिनिस्टर जिसका नाम था वसकारा को बुद्धा के पास भेजा, उसकी बुद्धा की एडवाइस के लिए कि वेदर दे वॉट शुड दे डू, उन्हें करना क्या चाहिए। तो बुद्धा ने बोला कि, बुद्धा ने पहले पूछा कि जो वज्जीज हैं वो फ्रीक्वेंटली मीटिंग मिल रहे हैं, और क्या मिल रहे हैं, क्या वो असेंबलीज में आ रहे हैं। तो उसे आंसर मिला कि यस दे आर कमिंग। ठीक है, अब उसके बाद बुद्धा है टोल्ड दैम दे हेल्प हेल्ड फुल एंड फ्रीक्वेंट पब्लिक असेंबलीज, दे मीट एंड एक्ट टूगेदर, दे फॉलोड स्टेब्लिश्ड रूल्स, दे रिस्पेक्ट एंड सपोर्ट, लिसन टू द अदर्स। वज्जीज वुमेन वर नॉट हेल्ड बाई फोर्स अ कैप्चर्ड, चैतन्य वर मेंटेन इन बोथ टाउन टाउन्स एंड विलेजेस, वाइज सेंट्स हु फॉलोड डिफरेंट बिलीव्स वर रिस्पेक्टेड एंड अलाउड टू एंटर एंड लीव द कंट्री फ्रीली। ना उसने बोला कि जब वो आ रहे हैं, वो सब चीज़ें असेंबली कर रहे हैं, सब कुछ असेंबलीज अटेंड कर रहे हैं, साथ में मिल रहे हैं, रूल्स बना रहे हैं, तो वॉट इज़ द नीड टू अटैक। ठीक है, क्या ज़रूरत है। नाउ हियर दे आर आस्किंग क्वेश्चन, इन वॉट वे इज द वज्जी संघ डिफरेंट फ्रॉम द अदर महाजनपद। आफ्टर आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो आई थिंक यू विल बी वेरी यू विल बी एबल टू राइट डाउन द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। आई थिंक दिस इज इजी, दिस विल बी इजी फॉर यू, एंड आई वुड आस्क यू ऑल टू आंसर दिस क्वेश्चन इन द कमेंट्स। राजा ऑफ पावरफुल किंगडम ट्राई टू कॉन्कर द संघा, बहुत सारे राजा थे जिन्होंने संघ को कॉन्कर करने का बहुत प्रयत्न किया। Nevertheless, these lasts for a very long time. बहुत लॉन्ग टाइम तक चला कि कॉन्कर करने का ट्राई किया। When the last of गनाज और संगाज were conquered by the गुप्ता rulers. तो लास्ट, ये भी इम्पोर्टेंट है कि लास्ट में सबसे जो गनाज और संगाज थे उसको लास्ट में किसने कॉन्कर किया, उन्होंने किया, गुप्ता रूलर्स ने किया। अब अबाउट गुप्ता रूलर्स वी विल बी स्टडिंग इन चैप्टर 10. तो यू विल हैव टू वेट फॉर माई चैप्टर 10 वीडियो अंटिल आई मेक इट। ठीक है, here quickly let's see the elsewhere also Greece and here now author is asking you to find out Greece and Atlas Athens in your atlas. Go and please find out Greece and Athens in your atlas. At the same time find out the surrounding countries of both the countries. Around 2500 years ago the people of Athens set a form of government. 2500 years ago जब हमारे इंडिया में गनास संगास चल रहा था, महा क्या चल रहा था हमारा मगध चल रहा था, वजी चल रहा था, उस टाइम पे जो ये सब चल रहे थे, गवर्नमेंट्स वगैरह फॉर्म चल रहे थे, उस टाइम पे एथेंस में गवर्नमेंट फॉर्म हुई थी जिसको डेमोक्रेसी बोला जाता था, जो कि विच वॉज लास्टेड फॉर 200 ईयर्स, तो 200 साल तक चली। इसमें वॉट, अब सबसे पहले ये से माइंड रखो कि हमने कहाँ पे देखी डेमोक्रेसी। सबसे पहले हमें अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी बुक्स हमने सबसे पहले डेमोक्रेसी एथेंस में देखी। फाइन, ऑल फ्री मैन ओवर द एज ऑफ 30 वर रिकग्नाइज एज फुल। उस डेमोक्रेसी में ओवर द एज था 30 साल से ऊपर वाले लोगों को फुल सिटीजन माना था, जिसमें देर वॉज एन असेंबली दैट मीट एटलीस्ट 40 times a year टू डिसाइड अ इम्पॉर्टेंट मैटर्स। अब एक साल में इनके मीटिंग्स कितनी हुआ करती थी, उस टाइम पे 40 meetings हुआ करती थी सारे। और द रूल्स वॉज दैट ऑल सिटीजन्स शुड अटेंड ऑल दीज मीटिंग्स करना पड़ेगा। उसके बाद उस टाइम पे दे आर लाइक फाइंड आउट, दे आर लाइक इलेक्टिंग एंड फुलफिलिंग द डिफरेंट डेजिग्नेशन एंड पोजिशंस विद द हेल्प ऑफ अ लॉटरी। लॉटरी लगाते थे, देर इज़ नो नीड ऑफ एनी एजुकेशन एंड ऑल। ऑल दोज हु वॉन्टेड टू चूजन गेव इन देयर नेम्स एंड देन समवेयर सिलेक्टेड थ्रू लॉटरी। जिसको भी ज़्यादा इंटरेस्ट है, इफ दे वॉन्टेड टू बिकम अ लीडर और दे वॉन्टेड टू गो टू द पोजिशन, दे सिंपली हैज़ टू गिव द नेम। इफ द पर्सन हु शफलिंग द लॉटरी एंड टेकिंग आउट द नेम गॉट द नेम ऑफ द अनदर पर्सन, they will become the authority. Citizens were expected to serve in the army and navy. उस time पर obviously at the as life grow कर रही है, मतलब लोग बढ़ रहे हैं, तो army and navy में लोगों को expect किया जाता था कि वो आके काम करें। Again, women were not considered as citizens. Women's को citizens नहीं माना जाता था, because शुरू से चलता आ रहा था कि women's were considered with the दासाज एंड दासीज एंड they were in the
यू कैन से लास्ट वन ना, वेयर दे वर कंपेयर्ड विद दी शुद्रास, तो दे कैन नॉट इवन परफॉर्म वोटिंग ऑल्सो. So do you think this was a true democracy? आपको क्या, according to the above topic, do you think so that this was a true democracy? According to me, no, this is not a true democracy because nowadays we actually know the real meaning of democracy. And first of all, इसमें सबसे पहले देखा गया है कि women's, they are putting women's down, they are not giving a chance to any woman to come in the their government also. So I don't think that was a true democracy. Now what do you think about the true democracy? What are the your views about true democracy? कैसा होना चाहिए democracy हमारे देश का? And I would like to ask you all to comment what is true democracy according to you in my this video. And here I would like to close this chapter with my last part. And for revision of this one, I will be making another video in which I will explain revision of complete chapter. ठीक है, पूरे चैप्टर का रिवीजन देखेंगे जिसमें मैं ये वीडियो का भी आराम से रिवीजन डालूंगी. सो हेयर ऑलरेडी टाइम हैज़ पास बिफोर साइनिंग ऑफ. प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ई स्टडी फार्म विद योर फ्रेंड्स एंड हेल्प अस टू ग्रो. एंड आई एम रियली थैंकफुल दैट यू आर वॉचिंग माई वीडियोज़ एंड यू आर गिविंग कमेंट्स टू मी इन माई इंस्टाग्राम अकाउंट्स एंड यू आर गिविंग योर प्रीशियस कमेंट्स टू मी इन माई फेसबुक अकाउंट ऑल्सो. एंड I am really grateful to get this those kind of lovely comments. Thank you so much. Bye bye.